Hello children, welcome to class 2 computers. Children, this is our computer book, IT Planet, My Bits and Bytes, computer series 2. Children, in our previous video, we were doing chapter 3, that is man versus computer. So children, in this chapter, we had argument between man and computer, and at last we found that man is better than computer. Anyway, children, computers are smarter than man, but they are not better than man. Why they are not better, children? Because, as we know, computers are made by man. Computers kisne banaya hai? Man ne banaya hai. And children, if you remember the arguments which we had made and decided man is better than computer, we found that a computer cannot work until depends upon human beings or man for its working. That is why man, we can say man is better than computer. But computer is of course smarter than man. Why computer is smarter than man, children? Because it does most of some of the work which we cannot do and which is just impossible for us to do. And that is why we have made this computer, children, so that it makes our work easy, it makes our work fast, and it also saves our time. So children, that is why we can say man is better than computer, but computers are smarter than man. So with this, children, we have completed chapter number 3, that is man versus computer, and I hope you have understood whatever we studied in the chapter and you have completed all the book exercise of this chapter. With this, children, today we are going to start our next chapter, that is chapter 4. So children, in chapter 4, we are going to read about one of the important part of computer. So let us see, children, what is chapter 4. So children, as we have already studied in class 1, that there are different parts of computer which are very important for its working. So children, as we studied in the previous class, that computer has 4 main parts, and these parts are very important for the working or processing of a computer. So children, as we know, these 4 parts are keyboard, mouse, monitor and CPU. So children, these 4 parts join together and form computer system. And we also know that computer works in a system. So children, अभी तक हमने पढ़ा है, हमारे पिछले previous class में हमने पढ़ा था कि जो computer है, it has इसके कुछ मेन पार्ट्स होते हैं विदाउट विच इट कैन नॉट परफॉर्म एनी वर्क. इसके बिना वो कोई भी काम नहीं कर सकता. इवन अ सिंगल एनी वन ऑफ द ऑफ दीज पार्ट्स आर नॉट विद कंप्यूटर और नॉट अटैच्ड विद अ कंप्यूटर और नॉट वर्किंग प्रॉपरली, कंप्यूटर वोंट बी एबल टू परफॉर्म इवन अ सिंगल टास्क. सो चिल्ड्रन, आप सभी जानते हो कि जब तक ये चारों पार्ट्स नहीं रहेंगे, कंप्यूटर कोई भी काम नहीं कर सकता. तो इसीलिए ये सारे पार्ट्स जो है, ये इसके इंपॉर्टेंट पार्ट है, और ये सारे मिल करके कंप्यूटर सिस्टम बनाते हैं, तभी कंप्यूटर कोई काम परफॉर्म कर पाता है. तो चिल्ड्रन, दैट मीन्स कंप्यूटर वर्क्स इन अ सिस्टम, एंड दिस सिस्टम हैज़ 4 मेन पार्ट्स, दैट इज़ कीबोर्ड, मॉनिटर, माउस एंड CPU. ईच ऑफ दीज पार्ट्स हैव देयर ओन फंक्शन, चिल्ड्रन. सो इन आर नेक्स्ट फ्यू चैप्टर्स विल बी रीडिंग अबाउट दीज 4 इंपॉर्टेंट पार्ट्स ऑफ अ कंप्यूटर वन बाई वन. सो इन दिस सीरीज, चिल्ड्रन, फर्स्ट पार्ट अबाउट विच वी आर गोइंग टू स्टडी इज कीबोर्ड. सो आज हम इस 4th चैप्टर में सबसे पहले कीबोर्ड के बारे में पढ़ेंगे, विच इज़ वन ऑफ the important part of the computer, and the working of a computer starts with keyboard. So children, अगर keyboard नहीं है तो हम कोई भी काम नहीं कर पाएँ, क्योंकि सबसे पहली entry या हम instruction keyboard के through ही देते हैं. So here, children, is it is one of the very important part of the computer. In this chapter, we will be reading all about keyboard, and children, we have studied about keyboards in our previous class also. So you know some of the things, and we will be reading these things in detail. और कुछ और चीज़ें पढ़ेंगे, और सम विच वी हैव स्टडी दैट विल बी रीडिंग इन द डिटेल. सो लेट अस स्टार्ट, चिल्ड्रन. हियर वी हैव चैप्टर 4. दिस इज चैप्टर 4, एंड हियर इज कीबोर्ड. द टॉपिक इज कीबोर्ड. सो कीबोर्ड इज वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द कंप्यूटर. सो लेट अस सी, चिल्ड्रन, विच आर द वॉट ऑल टॉपिक्स वी आर गोइंग टू कवर इन दिस चैप्टर. सो चिल्ड्रन, इन दिस चैप्टर वी विल बी कवरिंग कीबोर्ड.
कीबोर्ड, अल्फाबेट कीज, नंबर कीज, फंक्शन कीज, सिंबल कीज, एरो कीज, स्पेशल कीज लाइक एंटर की, स्पेस बार की, बैकस्पेस की, डिलीट की, कैप्स लॉक, लॉक Children, let us start. So here is children, Lappy. Once again, as I told you, ki Lappy is the one who will be giving all the information in every chapter of this book. So here is Lappy. Once again, Lappy says, "Hey children, you have already studied about keyboard in class 1. Let us learn more about it and its keys." So children, as I told you, keyboard is the one who will be telling all about the keyboard. Sorry, Lappy is the one who is going to tell all about keyboard. But children, we also know that we have studied about keyboard in our class 1 also. So there are many information which we already know. And now we are going to read some more information about the keyboard. So let us start, children. So coming to our topic. Our topic is, children, keyboard. So what is keyboard, children? A keyboard is an important part of a computer. As I told you, children, a keyboard is an important part of a computer. So among other important parts, children, about which we have already discussed, that there are some parts of a computer which are very important. Among these, keyboard is one of the part which is very important. So keyboard aisa ek part hai jo ki bahut hi important hai, and it has many buttons. So here let us see the spelling of keyboard, children. K-E-Y-B-O-A-R-D, keyboard. K-E-Y-B-O-A-R-D, keyboard. Then important, children. Important matlab bahut zaruri. Jo wo part hai jiske bina computer work kar hi nahi sakta. To isliye it is said to be very important. Then part yani bhag hota hai. Part means same as we have different parts in our body, children. Eyes, nose, ears. Computer also have different parts, and one of the part is keyboard. Then computer, you already know, C-O-M-P-U-T-E-R. Computer is a machine. It is an electronic machine. Then children, next line, first line, a keyboard is an important part of a computer. It has many buttons. So children, we all know that. Let us see the picture to understand it clearly. यहाँ पे हमारे पास की है. This is keyboard, children. If you can see the picture, here we have keyboard. So children, can you see these square shaped boxes in your keyboard? Here we have different or various square shaped boxes. What are these boxes? Small boxes, children. These are not a box. बटन्स आपको दिखाई दे, मतलब शेप्स दिखाई दे रहे हैं. दीज आर नथिंग बट दीज आर स्मॉल बटन्स. ये सब छोटे छोटे बटन्स हैं. यू कैन सी ऑल दीज आर स्मॉल बटन्स. सो देर आर डिफरेंट स्मॉल बटन्स ऑल ओवर द कीबोर्ड, एंड सम ऑफ देम आर लिटिल बिगर एंड सम आर मच मोर बिगर देन द अदर वंस. एंड मीन्स फ्यू हैव डिफरेंट साइज, अदरवाइज मोस्ट ऑफ द कीबोर्ड्स आर ऑफ सिमिलर साइज और द सेम साइज. तो बच्चों, आपको ये जो पिक्चर दिखाई दे रहा है कीबोर्ड के बारे में, पढ़ने से पहले लेट अस सी दिस पिक्चर एंड अंडरस्टैंड. सो दिस पिक्चर इज ऑफ कीबोर्ड. आप नीचे देख सकते हो, यहाँ पे इट इज़ रिटन, यहाँ पे लिखा हुआ है कीबोर्ड. सो दिस इज़ अ पिक्चर ऑफ अ कीबोर्ड. कीबोर्ड कुछ ऐसा ही दिखाई देता है, और इसमें जितने भी आपको स्क्वायर शेप के बटन दिखाई दे रहे हैं, कुछ लंबे बटन दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे कुछ हैं जो थोड़े से और बड़े से, ऑल दीज आर कॉल्ड बटन्स, B-U-T-T-O-N, बटन्स. और ये बटन्स क्या होते हैं? दीज बटन्स आर, चिल्ड्रन, कीज. हम इसे कीज़ कहते हैं. और चिल्ड्रन, इनके ऊपर कुछ ना कुछ लिखा होता है, जो भी लिखा होता है वो उनका वही काम वो कीज़ करते हैं. सो हियर यू कैन सी मेनी कीज़. एंड डू यू नो व्हाट इज़ द नंबर ऑफ दीज कीज़, चिल्ड्रन? दीज कीज़ वेरीज फ्रॉम कीबोर्ड टू कीबोर्ड. ये जो कीज़ होते हैं, नंबर ऑफ कीज़ ऑन ईच कीबोर्ड वेरीज फ्रॉम कीबोर्ड टू कीबोर्ड. मतलब अलग अलग तरह के कीबोर्ड में अलग अलग नंबर्स होते हैं. कॉमनली हमारे पास 101 से लेकर के 105 कीज़ इन बोर्ड्स पे होते हैं. किसी पे 101 होता है, किसी पे 102 होता है, किसी पे 3, 4 और 5. तो 101 से लेके 105 तक ये नंबर वेरी करता है. सो चिल्ड्रन, एक ये रफ फिगर है जो आपके कीबोर्ड पे दिखाई, आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है. इस पे छोटे छोटे बटन्स हैं. ये पूरा एक बोर्ड है.
बोर्ड के ऊपर छोटे छोटे बटन्स हैं, इसको हम कीज कहते हैं। अब हम कमिंग टू द पैराग्राफ, लेट्स सी द पैराग्राफ चिल्ड्रन। इन द पैराग्राफ यू कैन सी अ कीबोर्ड इज अ इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ अ कंप्यूटर, वी हैव ऑलरेडी अंडरस्टूड। नाउ द सेकेंड लाइन इज इट हैज बटन्स, वॉट आर दीज बटन, दीज बटन्स आर कॉल्ड कीज, के ई वाई एस कीज। इन बटन्स को हम क्या कहते हैं, इन बटन्स को हम कीज कहते हैं। दीज कीज आर प्रेस्ड टू एंटर words and numbers in a computer. So children, as I told you, the main purpose of this keyboard is to enter words or numbers. So as I told you children, जो keyboard होते हैं उसमें छोटे छोटे buttons होते हैं, उसमें कुछ ना कुछ लिखा होता है। तो यहाँ पर different types of buttons है and they have different things written over these keyboards. तो जो भी इस पर लिखा होता है वही वो perform करता है। For example children, we have function keys. Function keys का मतलब होता है these are the keys which have one or the other function to परफॉर्म। उसके बाद चिल्ड्रन नेक्स्ट उसके नीचे हमारे पास होता है नंबर कीज। नंबर कीज का मतलब होता है नंबर स्टार्टिंग फ्रॉम 0 to 9। आप देख सकते हो यहाँ पे जो नंबर होते हैं वो 0 to 9 होते हैं, दैट मीन्स देर आर 10 नंबर्स अवेलेबल इन द ऑन द कीबोर्ड। देन चिल्ड्रन वी हैव अल्फाबेट्स। अल्फाबेट्स वाई डू वी यूज अल्फाबेट चिल्ड्रन, वी यूज अल्फाबेट्स टू राइट आर नेम, वी राइट टू राइट आर क्लास सेक्शन, फादर्स नेम, मदर्स नेम, या फिर कुछ भी हमको लिखना है तो हम अल्फ़ाबेट कीज़ का यूज़ करते हैं। एंड दीज अल्फ़ाबेट्स कीज़ आर 26 इन नंबर। जैसा कि हम जानते हैं अल्फ़ाबेट कीज़ 26 होते हैं, तो और ये सारे अल्फ़ाबेट कीज़ को यूज़ करके वी कैन राइट वर्ड्स, हम इनसे वर्ड्स या सेंटेंसेस लिख सकते हैं। देन सो दीज कीज़ आर प्रेस्ड टू एंटर वर्ड्स और also used to give instructions into a computer. So children, as I know, as I told you many times, computer is a machine. कंप्यूटर इज़ अ मशीन। तो देर आर मेनी मशीन्स विच वी यूज़ इन आर डे टू डे लाइफ। आपने देखा होगा आपके घर में वॉशिंग मशीन होगी, आपके घर में हमें फ्रिज होगा, आपके घर में एसी होगा। तो हर मशीन को हमें ऑपरेट करना पड़ता है, वो खुद से नहीं करती है। जैसे हम इंसान काम करते हैं वैसे थोड़ी ना मशीन काम करेगी, तो उसे हमें ऑपरेट करना पड़ता है। तो सिमिलरली चिल्ड्रन, कंप्यूटर को भी अगर आपको कुछ काम करवाना है तो यू हैव टू गिव द इंफॉर्मेशन, इंस्ट्रक्शन आपको देना पड़ेगा, आपको बताना होगा वो कैसे, उसको क्या काम करना है, किस चीज़ क्या क्या उसको ज़रूरतें हैं, वो सारी हमको देनी पड़ती हैं। इफ नंबर चाहिए तो नंबर टाइप करते हैं हम, लेटर्स चाहिए तो लेटर टाइप करते हैं। अगर हमको और भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है तो हम वो सारी चीज़ें उसे प्रोवाइड करते हैं, देन इट वर्क्स। उसके अलावा वी स्विच ऑन इट, हम उसे स्विच ऑन करते हैं, और काम होने के बाद स्विच ऑफ करना भी हमारा काम है। सो कंप्यूटर इज़ अ मैन मेड मशीन एंड एनी मशीन इज़ अ मैन मेड मशीन। सिमिलरली कंप्यूटर इज़ ऑल्सो मैन मेड मशीन। सो इट वर्क्स ओनली वेन इट गेट्स इंस्ट्रक्शंस फ्रॉम द मैन। तो यहाँ पे दीज कीज फॉर गिविंग द इंस्ट्रक्शन वी यूज दीज कीज। दीज कीज आर ऑल्सो यूज टू गिव इंस्ट्रक्शंस टू द कंप्यूटर। तो एक्चुअली दीज कीज आर यूज फॉर गिविंग इंस्ट्रक्शंस ओनली। तो चिल्ड्रन इन द फर्स्ट पैराग्राफ इंस्ट्रक्शन का मतलब होता है आदेश, या फिर ऑर्डर, ऑर्डर भी बोल सकते हो आप, इंस्ट्रक्शन भी बोल सकते हो, और डेटा भी बोल सकते हो। मतलब कोई भी चीज़ कंप्यूटर को काम करने के लिए ज़रूरत है उन चीज़ों को प्रोवाइड करना इज़ नोन एज डेटा, और इंस्ट्रक्शंस भी आप उसे कह सकते हो। तो चिल्ड्रन दीज कीबोर्ड, द कीबोर्ड इज़ यूज्ड टू गिव इंस्ट्रक्शन टू द कंप्यूटर इन द फॉर्म इंस्ट्रक्शंस देते हैं वर्ड्स और नंबर के फॉर्म में। सो चिल्ड्रन आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस चैप्टर। सो लेट अस सी वंस अगेन कीबोर्ड। कीबोर्ड इज़ वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ अ कंप्यूटर चिल्ड्रन। इट हैज़ मेनी बटन्स, दीज बटन्स आर कॉल्ड कीज। जो कीबोर्ड होता है उस पर बहुत सारे बटन्स होते हैं और इन बटन्स को हम कीज बोलते हैं, और ये जो बटन्स होते हैं इनको प्रेस करके हम कंप्यूटर में इंस्ट्रक्शंस देते हैं इन द फॉर्म ऑफ वर्ड्स एंड नंबर्स। जो भी इंस्ट्रक्शंस हम दे सकते हैं वो वर्ड या नंबर्स के फॉर्म में होता है। दीज कीज आर ऑल्सो यूज टू गिव इंस्ट्रक्शंस, दैट्स वॉट आई टोल्ड, दीज कीज आर यूज टू गिव इंस्ट्रक्शंस इन द फॉर्म ऑफ वर्ड्स एंड नंबर्स। सो दिस इज अबाउट कीबोर्ड। नाउ लेट अस सी
what are the different keys present on the keyboard. So this is keyboard, children. Now one by one we'll be reading about these keys. So before going further into the chapter, children, let us update our knowledge. जैसा कि आप जानते हो, here is a some information which you should know. Update your knowledge का मतलब है, children, you should know what exactly this keyboard is. तो ये जो हमने keyboard commonly used keyboard is known as QWERTY, QWERTY. You can see here on your screen, children. This is QWERTY, QWERTY. QWERTY. इसे हम कहते हैं QWERTY keyboard. We call it as QWERTY keyboard, named after the key placement of the first row of the alphabet key. So, children, if you look into your QWERTY keyboard. As I told you, QWERTY means QWERTY, QWERTY keyboard. QWERTY keyboard नाम है उस keyboard का जिसको हम commonly use करते हैं. तो जो भी keyboard हम use करते हैं, आपने देखा होगा अपने घर में, उसको हम QWERTY keyboard बोलते हैं. So this name has arrived. ये नाम है keyboard का. और ये name कहाँ से आया है? This name has come from the arrangement of alphabet keys in the first row of the keyboard. So you can see here, children, let us see. आप देख सकते हो यहाँ पे. Here you can see, children, this is a keyboard and you can see here, यहाँ पे आपको ये है आपका W, Q, W, E, R, T, Y. This is the arrangement of letters in the keyboard. So first, this is the arrangement of letters in the first row of alphabet in the keyboard. तो जो जहाँ से अल्फ़ाबेट कीज अरेंज होना शुरू हुआ है उसके फर्स्ट रो में फर्स्ट सिक्स लेटर्स आर क्यू डब्ल्यू ई आर टी वाई. जहाँ से हम देख सकते हैं, दिस इज फ्रॉम हियर द नेम ऑफ दिस कीबोर्ड अराइजेस. तो यहाँ से हमने इस कीबोर्ड का नाम लिया है. इस कीबोर्ड को हम QWERTY कहते हैं, क्यू डब्ल्यू ई आर टी वाई, QWERTY. तो ये सिक्स लेटर्स है जिसको यूज़ करके हमने इसको नाम दिया है, इस कीबोर्ड को नाम दिया है, जो भी हम कॉमनली कीबोर्ड यूज़ करते हैं. सो द नेम ऑफ दिस कीबोर्ड इज QWERTY. नाउ चिल्ड्रन, लेट अस सी वन बाय वन थ्रू द पिक्चर दीज कीज प्रेजेंट ऑन द कीबोर्ड. सो चिल्ड्रन, इफ यू सी द फ्रंट रो, चिल्ड्रन, यहाँ पे हमारे पास फ्रंट रो में F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8, F9, F10, F11, F का यूज़ हमारे लिए अभी कुछ भी नहीं है. हमें इसे बहुत डिटेल में नहीं पढ़ना है, लेकिन वी शुड नो द अरेंजमेंट ऑफ कीज ऑन द कीबोर्ड. लेकिन हमें कीबोर्ड के अरेंजमेंट, जो की का अरेंजमेंट है, वो कीबोर्ड पे पता होना चाहिए. तो सबसे ऊपर, चिल्ड्रन, सबसे ऊपर टॉप मोस्ट लाइन ऑफ द कीज आर फंक्शन कीज. वी कॉल इट एज फंक्शन कीज. हम इनको फंक्शन कीज कहते हैं. फंक्शन कीज का मतलब होता है, चिल्ड्रन, ईच एंड एवरी की ऑफ दिस ग्रुप हैज़ वन और द अदर फंक्शन. इनमें से सबका कुछ ना कुछ फंक्शन होता है, कोई ना कोई काम ये करता है. जब हम कंप्यूटर पे काम कर रहे होते हैं तो ये किसी न किसी काम हमारे आता है. बट यू शुड ओनली नो देर आर 12 फंक्शन कीज एंड दीज आर अरेंज एट द टॉप ऑफ द कीबोर्ड. दीज आर अरेंज इन फर्स्ट रो ऑफ द कीबोर्ड. ये सबसे ऊपर वाले रो में है कीबोर्ड के, और इसको हम फंक्शन की कहते हैं. एंड दीज आर 12 इन नंबर एंड द नेम स्टार्ट फ्रॉम एफ वन टू एफ 12. 12 नंबर में है, इसलिए F1 से लेकर के F12 तक ये कीज अरेंज हैं. और इनका काम कोई ना कोई, इनके पास हर एक की का कुछ ना कुछ फंक्शन होता है. दैट वी विल बी रीडिंग लेटर व्हेन वी विल बी रीडिंग अबाउट दिस फंक्शन कीज इन डिटेल इन सम हायर क्लासेस. तो चिल्ड्रन, अभी आपको सिर्फ ये जानना है कि जो कीबोर्ड का सबसे ऊपर का की है, टॉप मोस्ट की अरेंजमेंट ऑफ की है, रो है, उसमें वी हैव F1 टू F12 फंक्शन कीज. These are 12 in number and each and every function key has its own मतलब function. उसके बाद, children, we have second, just below function key we have another keys, row of keys, and these are called, इनको हम कहते हैं number keys. These are known as number keys. These are number keys. So you can see these are 10 in number. They are unlimited numbers, but children, we can write
एनी नंबर यूजिंग दीज 10 नंबर्स, हमें 10 नंबर को जोड़ करके कितने भी बड़ा से बड़ा या छोटे से छोटा नंबर लिख सकते हैं, कोई भी कैलकुलेशन कर सकते हैं, टेबल्स लिख सकते हैं. सो फॉर राइटिंग काउंटिंग, फॉर डूइंग कैलकुलेशंस, फॉर डूइंग टेबल्स, वी नीड दीज नंबर्स एंड दीज नंबर्स आर 10 इन नंबर. सो चिल्ड्रन, वी हैव 10 नंबर कीज ऑन द कीबोर्ड एंड अलॉन्ग विद दीज कीज चिल्ड्रन वी हैव सम सिम्बल्स ऑल्सो. आप देख सकते हो कोई भी ऐसा की नहीं जिस पर डबल ऑप्शन है, लेकिन जितने भी नंबर कीज होते हैं, जितने भी हमारे पास यहाँ पे नंबर कीज होते हैं चिल्ड्रन, दीज आर नंबर कीज, दीज आर 10 इन नंबर. इट स्टार्ट फ्रॉम 1, ये 1 से शुरू होता है और ये 0 तक जाता है. इट स्टार्ट फ्रॉम 1 एंड इट गोज टिल 0. यू कैन सी देर आर 2 काइंड ऑफ ऑप्शन गिवन इन ईच की. आप ऊपर देख सकते हो कुछ सिंबल्स आर गिवन, सम इम्पॉर्टेंट सिंबल्स आर गिवन विच वी मे नीड वाइल परफॉर्मिंग वर्क ऑन अ कंप्यूटर. जब भी हम कंप्यूटर पे काम करते हैं तो इन सिंबल्स का हमें ज़रूरत पड़ता रहता है. तो ये नंबर्स के साथ कुछ सिंबल्स भी दिए हैं. अगर चिल्ड्रन हमें नंबर यूज़ करना है तो वी डायरेक्टली प्रेस द बटन. अगर हमको नंबर 1, 2, 3 टाइप करना है तो हम सीधा नंबर को बटन पर प्रेस करेंगे तो वो नंबर्स टाइप हो जाएंगे. और लेकिन अगर हमें इनमें से कोई भी सिंबल यूज़ करना है विच आर गिवन अबव द नंबर, जो नंबर के साथ ऊपर दिया हुआ है, तो वी विल प्रेस दिस बटन अलॉन्ग विद द शिफ्ट की. अभी विल बी रीडिंग अबाउट शिफ्ट की ऑल्सो. देयर इज अ की प्रेजेंट ऑन द कीबोर्ड जिसको प्रेस करके हम थंब से शिफ्ट को प्रेस करेंगे और अपने फिंगर से, इंडेक्स फिंगर से इस नंबर को प्रेस करेंगे. दोनों को एक साथ प्रेस करके तब हम ऊपर वाले सिंबल्स को यूज़ कर सकते हैं. सो विद दिस चिल्ड्रन, हियर यू कैन सी वी हैव सेवन, एट, नाइन एंड टेंथ नंबर इज 0. यूजिंग दीज नंबर चिल्ड्रन यू कैन राइट एनी नंबर, वेदर इट इज़ द स्मॉलेस्ट नंबर और द लार्जेस्ट नंबर इन द कंप्यूटर. एंड दीज नंबर्स आर यूज फॉर काउंटिंग, कैलकुलेशंस, सॉल्विंग प्रॉब्लम्स. डेट ऑफ बर्थ लिखना है, एज लिखना है, तो वी नीड ऑल दीज नंबर्स. वेट लिखना है तो हमको नंबर्स की ज़रूरत होती है. सो चिल्ड्रन, दीज आर अरेंज्ड जस्ट बिलो फंक्शन की. ये कीबोर्ड में फंक्शन की के ठीक नीचे होते हैं. उसके बाद चिल्ड्रन यू कैन सी देर इज अनदर रो एंड एज आई टोल्ड यू दिस रो इज ऑफ अल्फाबेट की. नेक्स्ट 3 रोज आर ऑफ अल्फाबेट की. सो नेक्स्ट 3 रोज में हम देख सकते हैं देर आर अरेंजमेंट ऑफ 26 अल्फाबेट कीज. दीज आर स्टार्टिंग फ्रॉम क्यू डब्ल्यू ई आर टी वाई यू आई से लेकर के एन तक. सो चिल्ड्रन हियर दीज आर दी स्टार्ट फ्रॉम ए टू जेड. ए टू जेड सारे लेटर्स हैं बट दीज आर नॉट अरेंज इन एनी सीक्वेंस. ये किसी भी सीक्वेंस में अरेंज नहीं है, एट रेंडम दीज आर अरेंज. सो फर्स्ट 6 लेटर्स जो इसके हैं, दीज लेटर्स हैव गिवन अ नेम टू दिस कीबोर्ड दैट इज QWERTY. The arrangement of first 6 letters of English alphabet on the keyboard has given a name to the keyboard that is QWERTY keyboard. QWERTY, QWERTY keyboard. So, इस keyboard को हम QWERTY keyboard बोलते हैं. Then children, these are the main keys of the keyboard. And other than these, we have some symbols or also we have some special keys. And we will be reading about these special keys later on, one by one in the chapter. So children, till now, you have understood what is keyboard, then you have understood what are these keys and what are the different keys. Let us read about these keys in detail. So this was the arrangement of numbers on the keyboard, numbers or alphabet on the keyboard. Now children, you have understood the name of keyboard also, that is QWERTY keyboard. Now, we will revise the uses and functions of some keys like the alphabet keys, space bar, backspace key and the enter key. Let us have a look. So let us firstly know which are the keys which are arranged over. So children, these are the keys present, different keys present on the keyboard. So what are these keys? Let us understand some of these I told you just now. तो ये सारी कीज़ है जो कि हमको कीबोर्ड पे दिखाई देंगे, अबाउट विच विल बी रीडिंग ऑन द कीबोर्ड. सो चिल्ड्रन हियर फर्स्टली यू कैन सी कीज, ऑल दीज आर कॉल्ड कीज एंड दीज आर अल्फाबेट कीज. ये अल्फाबेट कीज है, एरो कीज है, नंबर कीज है, फंक्शन कीज है, सिंबल कीज है एंड
I told you there are some special keys also about we'll be reading after. Firstly, let us understand these keys. So children, what are these keys, children? Firstly, alphabet keys. As you know, these alphabet keys are arranged in three rows. These are arranged in three rows. And these are the 26 letters of English alphabet. These are 26 letters of English alphabet. Using these letters, children, we can type words, letters, words or sentences. In sabko use karke jo alphabet keys hote hain, ye English alphabet ke 26 letters hain, jo ki 3 rows mein arranged hain. Inko use karke hum letters likh sakte hain, words likh sakte hain aur sentences likh sakte hain. So children, apna naam likh sakte hain, अपना क्लास लिख सकते हैं, अपने फादर्स का नेम लिख सकते हैं, मदर का नेम लिख सकते हैं. तो इन सारे अल्फ़ाबेट कीज़ को यूज़ करके हम कुछ भी कंप्यूटर में टाइप कर सकते हैं बाई प्रेसिंग दीज कीज़. आफ्टर दैट चिल्ड्रन, वी हैव एरो कीज़. यू मस्ट हैव सीन चिल्ड्रन, आपने देखा होगा. लेट अस गो बैक एंड सी द एरो कीज़. यू मस्ट हैव सीन एरो कीज़ हियर. सो चिल्ड्रन, दीज आर एरो कीज़. यू कैन सी, ये सभी एरो की कहलाते हैं. इनको हम एरो की कहते हैं. दीज आर एरो कीज. सो चिल्ड्रन, यू कैन सी एक एरो. एज यू नो देर आर फोर डायरेक्शन. आप सभी जानते हो कि फोर डायरेक्शन होते हैं. एक तो ऊपर होता है, अगर हम राइट में देखें, पहले आपका लेफ्ट कौन सा है, ये लेफ्ट है, लेफ्ट थर्ड डायरेक्शन एंड राइट फोर्थ डायरेक्शन. तो अगर हम अपने हेड से भी समझ सकते हैं एरोज, सो सिमिलरली दिस दीज फोर डायरेक्शन. तो दीज फोर एरोज आर ऑल्सो पॉइंटेड टुवर्ड्स द फोर डिफरेंट डायरेक्शन. आप देख सकते हो, दिस इज अपवर्ड, ये अपवर्ड डायरेक्शन है, दिस इज डाउनवर्ड डायरेक्शन, दिस इज टुवर्ड्स द लेफ्ट एंड दिस वन इज टुवर्ड्स द राइट. सो फोर एरो कीज आर डायरेक्टेड इन फोर डिफरेंट एरो, फोर डिफरेंट डायरेक्शन. So that is why it is known as arrow keys. And these arrow keys help us to move one line up in the, if you are in a particular line, if you press up arrow key, you will go above the line above you. जिस लाइन में आप हो उसके ऊपर वाले लाइन में चले जाओगे. अगर डाउन प्रेस एरो की करोगे तो वापस नीचे वाले लाइन में आ जाओगे. अगर आप लेफ्ट एरो की प्रेस करोगे तो आप एक कैरेक्टर लेफ्ट साइड में चले जाओगे. एंड इफ यू प्रेस राइट बटन की, यू विल शिफ्ट टू शिफ्ट वन कैरेक्टर टुवर्ड्स राइट. तो ये इसका काम होता है. तो चिल्ड्रन, दीज कीज आर यूज टू मूव अपवर्ड, डाउनवर्ड, टुवर्ड्स लेफ्ट और राइट. इसे हम एरो कीज बोलते हैं. एंड दीज आर डायरेक्टेड इन ऑल द फोर डायरेक्शंस. सो चिल्ड्रन, आई होप यू हैव अंडरस्टूड व्हाट इज एरो की. कम बैक नाउ. अब उसके बाद वी हैव नंबर कीज. सो आई जस्ट नाउ आई टोल्ड यू अबाउट नंबर कीज ऑल्सो. देर आर 10 number keys given on the keyboard. So what are these number keys, children? These start from 1 to 0. 1 se lekar ke 0 tak hai. Aur using these 10 number keys, children, these are 10 in number. Using these 10 number keys, we can write any number we want to write. So ye number keys se hum apna calculations kar sakte hain, table डेट भी हम लिख सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ लिख सकते हैं. सो दीज नंबर कीज आर यूज्ड फॉर ऑल दीज फंक्शन. आफ्टर दैट चिल्ड्रन, वी हैव सिंबल कीज. एज आई टोल्ड यू चिल्ड्रन, देर आर डिफरेंट सिंबल्स. आप देख सकते हो हियर, देर आर डिफरेंट सिंबल्स. इसमें आपका ग्रेटर दैन है, ये पंक्चुएशन मार्क्स है, ग्रेटर दैन, लेस दैन, क्वेश्चन मार्क, ऑब्लिक साइन, ये सारे सिंबल्स हैं. दीज आर कॉल्ड सिंबल कीज. दीज आर यूज while doing maths also, and these are used by while writing something on a computer. As you know, children, what do you mean by writing? Writing means writing something in a notebook is called writing, and the same thing if you write in a computer, that will be known as typing. So here we have two words. One is writing. If you write in a computer, if you write in your notebook, it is known as writing. And if you write in a computer, it is known as typing. So for typing, you need these numbers or alphabet keys. So if you press these buttons, you alphabet keys or number words or numbers will be typed from the keyboard. Now children, this is symbol key. Then after that, we have function keys. About that also, I told you in the beginning of the when I was explaining you the keyboard. So function keys are the keys which are 12 in number, and these are arranged at the top in the top row of the
कीबोर्ड, कीबोर्ड में सबसे ऊपर वाले रो में दीज कीज आर अरेंज एंड ईच की हैव देयर ओन फंक्शन. सो चिल्ड्रन विद दिस वी हैव कम टू द एंड ऑफ दिस वीडियो. गो थ्रू द चैप्टर, रीड एंड रिवाइज वॉट एवर वी हैव डन इन दिस चैप्टर एंड इन दिस वीडियो एंड वी विल मीट वंस अगेन इन आर नेक्स्ट वीडियो. देन वी विल प्रोसीड फर्दर इन टू द चैप्टर एंड ट्राई टू नो few more things about the keyboard. So with this children, I end my video here.